हेलो एंड वेलकम गाइस टू सूर्या डायरीज। दिस इज़ राहुल सूर्यवंशी। कितना अच्छा लग रहा है इतने दिनों बाद बात करना है। सो द प्लान वॉज टू मीट एट 9 AM बट इट्स ऑलरेडी 9:10, सो मुझे निकलना पड़ेगा।
Look at the view, man. Day 2. So the reason I didn't vlog after that because there was hell lot of rain. बहुत ही ज़्यादा बारिश था. You guys must be thinking इतने दिनों से कोई वीडियो क्यों नहीं आया. Well, इसका रीज़न यही है कि मुझे इस चैनल पे कुछ और एलिमेंट्स लाने हैं, कुछ और अच्छे चीज़ें लाने हैं जिससे आपका और मेरा इंटरेक्शन अच्छे से हो, जिससे आपको भी अच्छा एक्सपीरियंस मिले उस प्लेस के बारे में, उस जगह के बारे में, उस रोड के बारे में, जो भी मैं जहाँ भी मैं जाऊँ. सो फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू एवरीवन फॉर स्टेइंग सब्सक्राइब टू दिस चैनल. सो दिस राइड वाज फ्रॉम डोंबिवली टू विहिगांव एंड वैतरना डैम. विहिगांव में वाटरफॉल के इधर हम लोग नहीं गए थे, बट वैतरना डैम एंड तक गए थे. इफ एनीवन वांट्स टू जस्ट एक्सपीरियंस 5% ऑफ लद्दाख, मतलब सिर्फ आपको 5% ऑफ लद्दाख टाइप कुछ फीलिंग चाहिए, तो ट्रस्ट मी, विजिट विहिगांव टू वैतरना डैम. आपको वो 5% लद्दाख जैसा ही मिल जाएगा. बिकॉज देयर इज नो प्रॉपर रोड्स. आपको बारिश के टाइम पे वाटर क्रॉसिंग मिलेंगे और बीच बीच में लैंडस्लाइड्स भी, इन द सेंस जो वाटरफॉल से पानी बह रहा होता है रोड पे, वो आपको क्रॉस करके जाना पड़ता है. डोंबिवली से विहिगांव, विहिगांव से वैतरना डैम एंड वैतरना डैम से वापस डोंबिवली is around we complete around 241 kilometers. Doing 241 kilometers of round trip is not a long ride, especially in the rainy season. वैतरना डैम एंड विहिगांव एक राइड तो बनती है बॉस. और ऐसा नहीं है कि मैंने इतने दिनों में एक भी राइड नहीं की, बट बारिश के कारण एंड समहाउ मैं बराबर से वीडियो नहीं बना पाया. अगेन थैंक यू गाइज फॉर स्टेइंग सब्सक्राइब. आपको फ्यूचर के वीडियोस गारंटीड अच्छे मिलेंगे और नई नई चीजें और आ रही है चैनल पे. तो बस इतना बोल के आई एंड माई वीडियो ओवर हियर. थैंक यू गाइज फॉर वॉचिंग दिस वीडियो. डू लाइक एंड सब्सक्राइब टू सूर्या डायरीज फॉर मोर सच ट्रैवलिंग वीडियोज. गुड बाय, टेक केयर, बी हैप्पी, कीप ट्रैवलिंग.